लड़की लड़के को देखी तो दौड़ते हुए आ रही थी। तभी लड़के का असिस्टेंट उसे रोकता है और लड़की असिस्टेंट को चकमा देकर उसके पास चली जाती है और लड़के को पकड़ लेती है। तभी असिस्टेंट लड़की को धक्का देता है। तभी लड़की नौटंकी करने लगती है। तभी गुंडे लड़के को मारने आते हैं। तभी लड़की आगे आ जाती है और चाकू अपने पेट में लेती है और नौटंकी करने लगती है और बोलती है, ये सब चाकू मेरे पेट में थोड़ी काम करेगा। इधर से उधर घूमते हुए भाजने लगती है। फिर लड़के का पेंट उतार देती है और लड़के का पैर टच करने जाती है और लड़का उसे हटा देता है। तभी लड़की अपना शक्ति से लड़के को ठीक कर देती है। लड़का खुश हो जाता है और लड़की को चीजें बहुत ज्यादा पैसा देता है। लड़की लड़के का कॉलर पकड़कर बोलती है, मुझे और कुछ चाहिए। लड़का बोलता है, पागल हो क्या? तभी लड़की लड़के के ऊपर गिर जाती है और उन दोनों के बीच किस हो जाता है। लड़की बोलती है, मान जाओ ना यार। लड़का बोलता है, चलो ठीक है। तभी लड़की खुश होकर उससे आश्रय उसे गले लगा लेती है।